डेल, एचपी, लिनोवो की बैटरियों के अलावा हम मैकबुक की भी बैटरियां रिपेयर करते हैं। ये देखिए मैकबुक की बैटरी है, ये स्टॉक बाहर से आया था। इनकी बैटरियां खराब हुई थी, कोई जीरो पे थी, कोई सर्विस पे थी, कोई चल नहीं रही थी, कोई सेविंग नहीं कर रही थी, कोई बैकअप नहीं दे रही थी। तो एचपी, डेल वगैरह के अलावा हम मैकबुक की भी बैटरियां रिपेयर करते हैं। अगर आपकी मैकबुक की भी बैटरी खराब है, वर्किंग नहीं कर रही है, चल नहीं रही है, तो आप हमारे से रब्ता करें, आपकी मैकबुक की बैटरियां भी रिपेयर हो जाएंगी। जी हाँ, मैकबुक की भी बैटरियां रिपेयर हो जाती हैं। तो मैं अपना नंबर वगैरह नीचे बायो में दे दूंगा, आप उधर मेरे साथ बात कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।